मौसम बदलने पर सर्दी खांसी होना आम बात है, पर मार्केट में आने वाले कफ सिरप, इसमें की प्रिजर्वेटिव, अल्कोहल और कलर, इन सबको आपको अवॉइड करना चाहिए। क्योंकि बीमारी आम है तो इलाज भी घरेलू और सुरक्षित होना चाहिए। एक नेचुरल कफ सिरप आज हम आपको बताते हैं। इसके लिए आपको 1 कप अदरक का रस, चौथाई कप तुलसी के पत्तों का रस और 50 ग्राम मुलेठी पाउडर, इन सबको मिक्स करने के बाद आप एक पैन में चलाइए और जब ये गाढ़ा हो जाए तो इसको ठंडा करके आप इसमें बराबर मात्रा में शुद्ध शहद को मिला दीजिए। बच्चों को खांसी होने पर दिन में 3 बार 1-1 चम्मच दीजिए। पहले दिन से आपको आराम होना शुरू हो जाएगा।